अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी खिदमत में हकीम मोहम्मद इरफान समुंदरी। तो आज हम आपको बताते हैं कि जो आजकल मौसमी बीमारियां आई हुई हैं, जिसमें गले का ज़हरबाद, सांस में प्रॉब्लम, नज़ला ज़ुकाम और जानवरों का पोट रुकना। तो आज हम आपको जो बताएंगे तो वो हमारे आज़मूदा नुस्खा जात हैं। तो इंशाल्लाह आप भी उससे फ़ायदा उठाएं। तो उसमें से हम सबसे पहले ये करते हैं कि आज सर्दी का मौसम शुरू हो गया, तो आप ऐसा करें कि जो अपने केज वगैरह, खुडे वगैरह, उनको कपड़ा वगैरह लगाना शुरू कर दें, ताकि जो जानवर है वो सर्दी से बचे रहें। फिर भी आपके जानवरों में अगर कोई बीमारी है जो नहीं है, तो फिर भी आप ये 3 दिन का कोर्स लाजमी कराएं अपने जानवरों को। उसमें ये चीज़ें हैं। एक तो ये आपने 1 किलो पानी में कोलेक्स का लेने हैं, 2 ढक्कन लेने हैं, और ये एनोरोसिम आ गई है, ये आम मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी आपको, जानवरों के मेडिकल स्टोर से। इसका 1 ढक्कन डालना आपने। तो ये फेमोरोसिन में, इसका भी आपने 1 ढक्कन डालना है 2 लीटर पानी में। तो ये आप ये कराएं आप पानी इसका। ये सांस की बीमारियों के लिए, ये एलर्जी के लिए, और ये भूख, जो मैदा आपका परिंदों का जो रुक जाता, पोट रुक जाता है, ये उसके लिए। तो इसमें आप ये विटामिन का जो है सिरप है वेडालिन, ये आम बच्चों को भी दिया जाता है। तो हम तो सदियों से, मतलब 8-10 साल हो गए हम यही इस्तेमाल करवा रहे हैं अपने परिंदों में। तो ये आपने 2 लीटर पानी में 1 ढक्कन डाल देना है। तो ये आप पिलाते रहें, इसका नुकसान कोई नहीं है। इसमें विटामिन ए, बी, सी, डी सब हैं। और अगर ये आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो ये जानवरों की दुकान से ये पावर प्लस मिलता है। तो आपने ये 2 लीटर पानी में 1 सीसी ये डालना है, पावर प्लस। तो इंशाल्लाह ये 5 दिन का कोर्स करवाएं या 3 दिन का कोर्स करवा लें, तो आपके परिंदे जो हैं वो महफूज रहेंगे। और ये हमारा आज़मूदा नुस्खा है, हम यही इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा आजकल की जो मौसमी बीमारी है उसमें ये बेहतरीन काम करता है। अच्छा उस्ताद जी, ये जो 2 चीज़ें आपने बताई हैं, ये वाली अलग करना है या ये सारी 4 चीज़ें इकट्ठी करनी है? ये चारों चीज़ों ये इकट्ठी करनी है आपने। ये एक मरकब बन जाएगा, इसमें सब मतलब कि जो बीमारी है वो इसमें ज़्यादातर जो बीमारी है वो सांस की, गले की, मतलब गले की, ये सबसे ज़्यादा बीमारियों के बारे में है। जी। इसमें ये जब आजकल पोट भी रुक जाता है, जानवर पानी कम पीते हैं, ये भूख लगाता है और ये प्यास भी बढ़ाता है, ये सिरप जो है। ठीक है। तो ये कराएं, इसमें सारी बीमारियों का इलाज है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सबज बिठे भी अगर जानवर कर रहा है, आपका परिंदा कर रहा है, तो ये उसमें सबज बिठों में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया।